जी दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। डेयरी फार्मिंग इन पाकिस्तान यूट्यूब और फेसबुक चैनल पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। कैसे हैं आप? सब ठीक हैं? उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं इस वक्त दीवान फार्म पे मौजूद हूँ। बेवल में मौजूद है ये डेयरी फार्म। अभी तकरीबन दोपहर के 2 बज रहे हैं और देखें ये जो क्रॉस जानवर हैं, फ्रीजियन नस्ल के जानवर हैं, गाय हैं अच्छे दूध वाली, इनको देखें यहाँ पे नहलाया जा रहा है। तो पंखे वगैरह ऊपर लगे हुए हैं और उसके अलावा इनको अभी नहलाया जा रहा है। तो भाई, दिन में कितने टाइम नहलाते हैं आप? एक दिन में कितनी बार नहलाते हैं? 2 टाइम, सुबह और दोपहर के वक्त। शाम के वक्त नहीं नहलाते? सही है, सही है। ये कह रहे हैं कि 2 टाइम हम जानवरों को नहलाते हैं। वर्कर हैं यहाँ पे, काम कर रहे हैं। तो ये कह रहे हैं कि हम 2 टाइम यहाँ पे जानवरों को नहलाते हैं। जानवरों को नहला भी रहे हैं और साथ साथ ये देखें हम यहाँ पे मैट वगैरह जो है ना बिछे हुए हैं, मैट की भी सफाई हो रही है। ये फार्म पे ना बहुत ज़रूरी होते हैं ये जो मैट हैं, ठीक है ना। तो एक तो ये होता है कि इनके ऊपर से जानवर स्लिप भी नहीं होता। अगर फर्श हो तो उस पर मुमकिन होता है कि जानवर जो है स्लिप हो सकता है, लेकिन यहाँ जानवर स्लिप नहीं हो सकता। देखें, नहलाया भी जा रहा है, बिल्कुल रिलैक्स फील कर रहे हैं जानवर। और अगर कोई गंद वगैरह यहाँ पे आए तो पानी से, ये नालियाँ वगैरह बनी हुई हैं, यहाँ से पानी जो है जा रहा है बाहर। बाहर खेतों वगैरह में पानी जो है ना, सब चारा वगैरह काट दिया गया है, वहाँ पे ये सारा पानी चला जाता है। तो ये देखें माशाल्लाह से, ये देखें कितनी खूबसूरत गाय बिल्कुल रिलैक्स होकर बैठी हुई है। ये देखें माशाल्लाह, जुगाली कर रही है। तो इस तरह का माहौल हो तो जानवर जो है रिलैक्स फील करते हैं। और इन जानवरों को इस तरह का माहौल देना बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर आप इस तरह का माहौल दे सकते हैं इन जानवरों को तो आप ज़रूर रखें, और अगर आप इस तरह की केयर नहीं कर सकते तो आपको मैं मशवरा दूंगा कि आप इस तरह के जानवर फिर ना ख़रीदें। तो यहाँ पे आके माहौल देखकर, सफाई का माहौल देखकर बड़ा दिल खुश होता है। बड़ा ही प्रॉपर तरीके के साथ यहाँ पे डेयरी फार्मिंग का काम किया जा रहा है माशाल्लाह से। देखें, साथ साथ सफाई भी हो रही है और साथ साथ इनको नहलाया भी जा रहा है। दोपहर के वक्त नहलाते हैं इनको और उसके बाद सुबह सुबह के वक्त नहलाते हैं, ठीक है। तो जब जानवरों को नहलाना हो तो जानवर हीट अप ना हो, जानवर गर्मी से लेके एकदम उसको आपने नहीं नहलाना। कोशिश ये करनी है कि ऐसे पंखे लगे हों, उसके नीचे से जानवर को आप नहलाएं, ठीक है। उसके नीचे से लेके जाएं, छाँव में नहलाएं। धूप में बंधा हुआ जानवर आपने कभी भी एकदम ठंडे पानी से नहीं नहलाना। इससे जानवर को बुखार होने का ख़तरा होता है और रेड वाटर होने के भी चांसेस होते हैं, ठीक है। तो देखिए माशाल्लाह से अभी चुवाई नहीं हुई। चुवाई कितने बजे करते हैं? चुवाई कितने बजे होती है? 3:30 बजे। सुबह की चुवाई कितने बजे होती है? 3:30 बजे। 3 टाइम की चुवाई होती होगी कुछ जानवरों की, या 2 टाइम ही होती है? 2 टाइम ही होती है सब जानवरों की, 2 टाइम। सही सही, माशाल्लाह जी। ये चेक करें, ज़बरदस्त गाय बांधी हुई है इनके पास और बिल्कुल रिलैक्स फील कर रही हैं। इन दिनों तो वैसे भी गर्मी का जो शिद्दत है वो कम है, टेम्परेचर इतना नहीं है। ये चेक करें माशाल्लाह जी। इस गाय के पास भी अच्छा दूध होगा। इसका हवाना चेक करें, थन चेक करें। आगे भी इन गाय की वीडियो बनाई है, लेकिन वो आता ही इस वक्त रहा हूँ जब इनकी चुवाई हो चुकी होती थी। तो आज ज़रा पहले आ गया हूँ, तो मैंने कहा चलें इनके हवाने वगैरह भी आपको दिखाएँ। माशाल्लाह जर्सी क्रॉस गाय है, बड़ी ज़बरदस्त इसकी वो लंबाई वगैरह, ठीक है। और कलर भी माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त है। और इनकी एक वाइट कलर की बैठी हुई है, इसको मैं उठाने की कोशिश करता हूँ। इसका हवाना चेक करें आप। मैंने बताया ना कि इन्होंने इनका वो बैल भी दिखाएंगे आपको, ब्रीडर बैल जो इन्होंने रखे हुए हैं। ये ख़ास ब्रीड है यहाँ की, दीवान फार्म की, जो इन्होंने बनाई हुई है। बाहर की इम्पोर्टेड नस्ल है ये माशाल्लाह से। और सफ़ेद रंग फ्रीजियन ये जानवर है। और ये भाई बता रहे थे कि मेरे ख्याल से फैलना है ये, फिर कंफर्म कर लेंगे इनसे थोड़ा सा। ये चेक करें माशाल्लाह। इनकी बछड़ियाँ जो हैं ये 5-5 लाख डिमांड होती है, गबन जो होती हैं। तो देखते हैं कि गाय जब बनती है तो कितनी ज़बरदस्त फिर। ये चेक करें, हम देखें इसके भी लग तो यही रहा है कि ये फैलना है, फैलना है।
लेकिन मुझे कंफर्म नहीं है इस बारे में। इसकी बछड़ियाँ भी वो बांधी हुई हैं, मैं जूम करके दिखाता हूँ, ये चेक करें, गबन बछड़ियाँ इनकी बांधी हुई हैं यहाँ पे। हाँ, ज़बरदस्त कलर भी माशाल्लाह से खूबसूरत कलर, और दूध भी तो क्रॉस भी लग रही है। हो सकता है कि कुछ फिलिस्तानी वगैरह जो साहिवाल को क्रॉस हो, जो नीचे ये देख रहे हैं आप जाल से, ये चेक करें, बैठे हुए जानवर माशाल्लाह जुगालियाँ कर रहे हैं। दूसरी साइड से व्यू लेता हूँ।